देश में बिहार और आसाम में इन दिनों बाढ़ का कहर देखने को मिल रहा है। विशेषकर बिहार में तो जनजीवन पूरी तरह अस्त व्यस्त हो गया है, जहां बाढ़ के पानी से सैकड़ों गांव जलमग्न हो गए हैं और चारों ओर पानी पानी देखने को मिल रहा है। इन सबके बीच लोग अब सुरक्षित स्थानों तक पहुंचने के लिए जान जोखिम में डाल रहे हैं। कुछ ऐसा ही एक दृश्य बिहार राज्य से देखने को मिला है, जहां उफनती नदी के बीच पुलिया कर अधिकांश हिस्सा बह गया। फिर भी लोग अपनी जान जोखिम में डालकर पुलिया को पार करने की जुगात में लग रहे हैं। तभी पुलिया का शेष बचा हिस्सा भी अचानक ढह जाता है। इस दौरान पुलिया को पार करने के प्रयास कर रहे एक परिवार नदी में बह गया। हालांकि इस दौरान एक व्यक्ति को बचा भी लिया गया, लेकिन माँ बेटी नदी में बह गए, जिनका अभी तक कोई पता नहीं चल पाया है। और भी खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और हमें सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि देश दुनिया की हर बड़ी खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले।